तो हेलो दोस्तों, वेलकम टू न्यू व्लॉग। तो मैं पहले अपने रैबिट को बाहर निकाल लेता हूँ, फिर इनके केज को भी साफ सफाई करनी है। मैंने बड़ी मुश्किल से एक रैबिट को तो निकाल लिया है, पर ये बहुत दिक्कत कर रहे थे, निकल ही नहीं रहे थे। और दूसरे वाले को निकालने गया तो वो हर जगह भागने लग गया। और फिर आखिरकार मैंने अपने दोनों रैबिट्स को बाहर निकाल ही लिया। और बाहर आने के बाद वो सिर्फ इधर उधर देखने लग गए और इन्होंने मेरे उंगली को भी नाखून मार दिया। और फिर मैंने इनके लिए एक बर्तन में पानी डाल दिया और इनको फिर लाकर गोभी का पत्ता भी डाल दिया। बहुत दिनों के बाद इनको खोला तो भाई ये खाना खा ही नहीं रहे थे, सिर्फ घूमे जा रहे थे। तो फिर मैंने इनको पकड़कर इनको खाना खिला दिया और फिर दूसरे वाले को भी लाकर मैंने इसके साथ छोड़ दिया और दोनों मजे से खाने लगे।